कोई भी अपने घरों के बाहर न निकले। और कोतवाली में मिलोनीगंज क्षेत्र में कर्फ्यू लग गया है। जो भी घर के बाहर पाए जाते हैं, निकलते हैं, देखते ही गोलीबारी की जाएगी। कोई भी अपने घरों के बाहर न निकले। और कोतवाली में मिलोनीगंज क्षेत्र में कर्फ्यू लग गया है। जो भी घर के बाहर पाए जाते हैं,